आज हम लोग जो बात करने जा रहे हैं वो है कार्डियक साइकिल। कार्डियक साइकिल का मतलब ये होता है कि एक बीट में जो भी ब्लड सर्कुलेशन होते हैं हार्ट में, है ना, जो भी सीक्वेंस ऑफ इवेंट होते हैं, जो फेजेस आते हैं, उसे ही कार्डियक साइकिल कहते हैं। उसका ड्यूरेशन जो होता है एक बीट में जो का ड्यूरेशन होता है वो होता है 0.8 सेकेंड। यदि 0.8 सेकेंड होता है एक बीट का ड्यूरेशन, तो एक मिनट में कितना बीट होगा? 75 बीट होगा। ठीक है, और इतना तो हम लोग का क्लियर हो गया। उसके बाद जो कार्डियक साइकिल है, यदि हम कार्डियक साइकिल यदि पढ़ना चाह रहे हैं, उससे पहले हम लोगों को कुछ और चीज़ क्लियर करना पड़ेगा। कार्डियक साइकिल से पहले हम लोग को देखना पड़ेगा क्या, वेल्व क्या है। ठीक है, क्योंकि उसी से ब्लड इधर से उधर हो रहा है, तो हम लोग को पहले वेल्व क्लियर करना पड़ेगा, सबसे पहला चीज़ ये है। तो देखिए, यदि हम राइट, ये इसके पहले 4 चैम्बर है, राइट एट्रियम, राइट वेंट्रिकल, लेफ्ट एट्रियम, लेफ्ट वेंट्रिकल। तो जो राइट एट्रियम है और राइट वेंट्रिकल है, उसके बीच में कौन सा वेल्व आता है? ट्राइकस्पिड वाल्व। ये जो वाल्व है ये कौन सा हुआ? ट्राइकस्पिड वाल्व हुआ। तो देखिए, हम उसी कलर से कर देते हैं आपको। ये हो गया ट्राइकस्पिड वाल्व। अब हम रेड पकड़ते हैं। बाइकस्पिड वाल्व जो होता है वो लेफ्ट एट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल होता है। ये वाला हो गया आपका, क्या हो गया? लेफ्ट एट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल क्या हो गया आपका? तो बाइकस्पिड वाल्व या फिर मिट्रल वाल्व। देखिए ये हो गया आपका। और देखिए, टोटल 4 वाल्व होते हैं, उसको पहले क्लियर करते हैं। तो उसके बाद देखिए, कलर चेंज हो गया, ब्लू और रेड हो गया। उसके बाद हम लोग यूज करते हैं येलो। तो अब सेमी लूनर वाल्व देखते हैं। तो सेमी लूनर वाल्व जो होते हैं टोटल 2 होते हैं। एक होता है पल्मोनरी वाल्व होता है, और एक होता है एरोटिक वाल्व। ठीक है, तो पल्मोनरी वाल्व जो होता है वो क्या करता है? वो किसके इसके बीच में होता है? राइट वेंट्रिकल से पल्मोनरी आर्टरी। तो राइट वेंट्रिकल से पल्मोनरी आर्टरी, ये वाला जो हुआ, क्या हुआ? पल्मोनरी वाल्व हुआ। ठीक है, और एरोटिक वाल्व क्या होता है? तो एरोटिक वाल्व जो होता है वो लेफ्ट वेंट्रिकल से एरोटा के बीच में होता है। लेफ्ट वेंट्रिकल से एरोटा के बीच में होता है। ठीक है, कलर चेंज हम लोग यूज करते हैं। एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक सेकेंड। ये हो गया आपका क्या? ये हो गया आपका एरोटिक वाल्व, जो कि लेफ्ट वेंट्रिकल से एरोटा के में जाता है ब्लड। ठीक है, ठीक है, इतना आपको क्लियर हो गया। तो देखिए, उसके बाद हम लोग बात करते हैं। एक सेकंड आगे बढ़ते हैं। ये तो हो गया आपका। उसके बाद आगे बढ़ते हैं। तो टोटल फेज जो होते हैं, टोटल 3 फेज होते हैं इसमें। एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड। हाँ, टोटल 3 फेज होते हैं। एक होता है एरोटिक, एक होता है आर्टेरियल सिस्टोल, एक होता है वेंट्रिकुलर सिस्टोल, एक होता है वेंट्रिकुलर डायस्टोल। टोटल 3 फेज होते हैं। तो यदि हम फेज शुरुआत से करें, तो एट्रियल सिस्टोल का टाइमिंग जो होता है वो 0.1 सेकेंड के लिए होता है। उसमें क्या होता है? ठीक है, तो उसमें क्या होता है कि एसए नोड जो होता है वो डिपोलराइज करता है एट्रिया को। ठीक है, उसके कारण एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करता है और इंक्रीज करता है आर्टेरियल प्रेशर, जो पुश ब्लड इनटू द रिलैक्स्ड वेंट्रिकल थ्रू ओपन एवी वेल्व, आर्टेरियो वेंट्रिकुलर वेल्व। ठीक है, तो इसमें क्या होता है कि एवी वेल्व ओपन होता है, सेमिलुनर वेल्व क्लोज ही रहता है, जिसके कारण 30% वेंट्रिकुलर फीलिंग होता है। तो देखिए, ये आपको अभी समझ में नहीं आएगा, अभी हम क्लियर करते हैं इसको। तो हम इसको सबको इरेज करते हैं पहले। इसका मतलब ये हुआ कि राइट एट्रियम में
राइट एट्रियम में से राइट वेंट्रिकल में ब्लड जाता है, ठीक है। राइट एट्रियम से राइट वेंट्रिकल में ब्लड जाता है, तो ये क्या हो गया आपका, इसमें क्या होता है कि एसए नोड से डिपोलराइजेशन होता है, ठीक है। और एट्रिया जो है कॉन्ट्रैक्ट करेगा, एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट किया, यहाँ से ब्लड गया यहाँ, यहाँ जब ब्लड गया तो 30% वेंट्रिकुलर फिलिंग हुआ, ठीक है। इतना आपको समझ में आ गया। और उसके बाद क्या लिखा है, उसके बाद आपका होता है कि एवी वेल्व ओपन होता है, सेमिलुलर वेल्व क्लोज होता है। तो आपको देखिए, आपको यदि नहीं समझ में आ रहा, देखिए ये कौन सा वेल्व है, ये एवी वेल्व है, आर्टेरियो वेंट्रिकुलर, एट्रियम और वेंट्रिकल के बीच में एवी वेल्व हुआ, और ये कौन सा वेल्व हुआ, सेमी लूनर वाल्व। तो ये क्लोज रहेगा, यहाँ से ब्लड यहाँ आया, ये कॉन्ट्रैक्ट किया, यहाँ आया, ये टोटल टाइम इसमें कितना लगा, 0.1 सेकेंड। कितना लगा, 0.1 सेकेंड। और क्या हो गया, आर्टेरियल सिस्टोल, एट्रियल सिस्टोल हो गया, ठीक है। तो ये भी बता दिए कि एवी वेल्व ओपन हो जाता है और सेमिलुनर वेल्व क्लोज हो रहता है। ये वाला जो होता है ओपन हुआ और कॉन्ट्रैक्ट किया, अंदर गया ब्लड, और ये क्लोज का क्लोज रहा, पूरा बंद था, ये बंद था अभी, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, यहाँ जब ब्लड पूरा आ चुका है, तो एक सेकंड दिखाते हैं आपको। यहाँ ब्लड आ गया, ठीक है। उसके बाद हम लोग आते हैं वेंट्रिकुलर सिस्टोल, जो कि 0.3 सेकेंड का होता है। इसमें 3 सब फेज होते हैं। एक होता है आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन, जो कि 0.05 सेकेंड का होता है, और उसके बाद होता है वेंट्रिकुलर इजेक्शन। उसके बाद 2 फेज होते हैं, सॉरी, एक होता है आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन जो कि 0.05 सेकेंड का होता है, और एक होता है वेंट्रिकुलर इजेक्शन जो कि 0.25 सेकेंड का होता है। और एवी वेल्व जो होता है क्लोज रह जाता है, और सेमिलुनर वेल्व ओपन होता है। देखिए कैसे होता है। अब यहाँ जब ब्लड आया, यहाँ से ब्लड जाएगा यहाँ, ठीक है, यहाँ ब्लड गया, तो ये जो है क्लोज है, और ये जो है ओपन है, ठीक है। और कोई भी ब्लड नहीं आ रहा है, तो क्या हो गया आपका, ये जो आपका लिखा हुआ है ना आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन, तो नो ब्लड इज कमिंग एंड नो ब्लड इज गोइंग आउट, ये क्या हुआ, आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन, ठीक है। इसका मतलब जो 0.05 सेकेंड है ना, इसमें क्या हुआ कि ये जो है यहाँ ब्लड है, तो ये बंद हो गया, ये बंद हो गया, ठीक है, मगर यहाँ से ब्लड यहाँ भी नहीं गया, तो ये क्या हुआ, आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन हुआ। यहाँ पे पहले हुआ आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन, जिसमें क्या हुआ, एवी वेल्व जो होता है क्लोज रहा, और जो सेमी लूनर वेल्व जो होता है वो भी ओपन नहीं हुआ अभी, ठीक है। यानी कि एवी वेल्व क्लोज का क्लोज रहा, और नो ब्लड इज कमिंग इन और गोइंग आउट, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं, आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन बोलते हैं। उसके बाद वेंट्रिकुलर रिजेक्शन होता है, जो कि 0.25 सेकेंड का होता है। इसमें क्या होता है कि वेंट्रिकुलर प्रेशर जो होता है बढ़ता है इन द एरोटा एंड पल्मोनरी आर्टरी, और उससे क्या होता है, सेमिलुनर वाल्व ओपन होता है, और ब्लड इज इजेक्टेड इनटू द आर्टरी, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ, इसको ये तो समझ में आ गया। फिर दूसरा पॉइंट यदि हम बात करें, दूसरा पॉइंट यदि हम बात करें
तो क्या हुआ कि यहाँ जो ब्लड आ चुका था ना, ये प्रेशर क्रिएट किया, ठीक है, जिसके कारण क्या होगा, सेमिलुनर वेल्व ओपन होगा। ये दूसरे फेज में होगा, ठीक है, दूसरे फेज में होगा और ये 0.25 सेकेंड के लिए होता है, जिसको वेंट्रिकुलर इजेक्शन बोलते हैं। और ब्लड जो होता है जाता है कहाँ, आर्टरी में जाता है। यहाँ से ब्लड आता है पल्मोनरी आर्टरी में और एट्रियम में चला जाता है। वो ब्लड जो है इस पल्मोनरी आर्टरी के द्वारा एट्रियम में यहाँ पे जा रहा है ब्लड आपका, समझे, यहाँ गया। तो उसके बाद ये 0.25 सेकेंड के लिए हुआ। और ए भी वेल्व जो होता है ये जो है ये बंद हो जाता है, ये खुल जाता है, यहाँ से ब्लड आ रहा है और यहाँ पर आपका पल्मोनरी आर्टरी के द्वारा चला गया ब्लड, ठीक है। उसके बाद अगले फेज पे चलते हैं। तो अगला फेज क्या है, वेंट्रिकुलर डायस्टोल, जो कि 0.4 सेकेंड का होता है। इसमें 3 सब फेज होते हैं। एक होता है आइसोवॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन, जो कि 0.08 सेकेंड के लिए होता है। फिर रैपिड वेंट्रिकुलर फिलिंग होता है। फिर रेड्यूस्ड वेंट्रिकुलर फिलिंग होता है 0.2 सेकेंड के लिए। एक एक करके देखते हैं। जो वेंट्रिकुलर डायस्टोल होता है वो 3 फेज का होता है। इसमें क्या होता है, आइसोवॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन, जो कि 0.08 सेकेंड के लिए होता है। इसमें क्या होता है कि वेंट्रिकुलर प्रेशर ड्रॉप बिलो द आर्टेरियल प्रेशर एंड सेमी लूनर वाल्व जो होता है क्लोज होता है, कॉजिंग सेकेंड हार्ट साउंड। S2 ऑल वेल क्लोज, नो फीलिंग एट। इसमें क्या हुआ आपका कि यहाँ जो ब्लड आपका आ गया, तो यहाँ जो प्रेशर बढ़ा हुआ था ना, जो कि यहाँ लेकर आ रहा था प्रेशर, तो यहाँ पर क्या हुआ कि इसका प्रेशर ज़्यादा हो गया और इसका प्रेशर, इधर का प्रेशर कम रह गया। इधर का जो प्रेशर है वो कम हो गया, ठीक है, और यहाँ का प्रेशर बढ़ गया। तो क्या हो गया, ये जो है एक सेकेंड, ये जो है ये पूरी बंद हो गया, ठीक है, ये बंद हो गया और यहाँ पे पूरा ब्लड आ चुका है, ये आप समझिए, ठीक है, जो कि इसमें देखने को मिलता है। आइसोवॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन में, जो कि 0.08 सेकेंड का होता है। उसके बाद जो है रैपिड वेंट्रिकुलर फिलिंग होता है, जो कि 0.1 सेकेंड के लिए होता है। उसमें क्या होता है कि वेंट्रिकुलर प्रेशर जो होता है ड्रॉप कर जाता है बिलो द आर्टेरियल प्रेशर, जिससे क्या होता है कि वेंट्रिकुलर प्रेशर जो है कम जाता है। और आर्टेरियल प्रेशर का मतलब क्या हुआ कि बढ़ गया। उससे क्या हुआ, आर्टेरियल एवी वाल्व जो होता है वो ओपन हो जाता है। इसका मतलब ये हुआ एट्रियल वेंट्रिकुलर वाल्व ओपन, यहाँ का प्रेशर जो है बढ़ गया और यहाँ का प्रेशर जो है कम गया, ठीक है। तो ये क्या किया, यहाँ का जो है ना ये वाला, इसके कारण ब्लड जो है यहाँ आ गया आपका, एवी वाल्व खुल जाता है और वो एट्रियम से वेंट्रिकल में डाल देता है, लेफ्ट एट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल में ब्लड को डाल देता है। तो इसमें क्या हुआ कि एवी वाल्व जो है ओपन हो गया और ये जो है सेमी लूनर वाल्व ये बंद हो गया, ठीक है। उसके बाद वही चीज को आगे लिखा गया है फेज ऑफ कार्डियक साइकिल, थोड़ा समरी वे में, कि एट्रियल सिस्टोल 0.1 सेकेंड के लिए होता है। इसमें एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करता है, अप्रूव ब्लड को वेंट्रिकल में डालता है। ऐसे नोट के ट्रिगर के कारण एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन होता है और वेंट्रिकुलर रिलैक्स हो जाता है। तो उसका वेंट्रिकुलर सिस्टोल होता है 0.3 सेकेंड के लिए और वेंट्रिकुलर डायस्टोल होता है 0.4 सेकेंड के लिए। तो कितना हुआ, 0.4, 0.3 और 0.1, 0.8 सेकेंड, ठीक है। तो इसमें हमको यदि हम बात करें तो क्या हुआ, यदि आपका एक रिवीजन कराना चाहें या आप करना चाहें तो एक चीज़ देखिए कैसे होगा कि ब्लड जो है यहाँ जो आया तो यहाँ का प्रेशर बढ़ा तो इसको खोल दिया,
फिर यहाँ का प्रेशर कुछ देर तक नॉर्मल रहा, इक्वल रहा, फिर यहाँ का प्रेशर बढ़ा और उस ब्लड को यहाँ लेकर आ गया पल्मोनरी आर्टरी में, और वहाँ से जो है पल्मोनरी आर्टरी से लेफ्ट एट्रियम में ब्लड गया, जो कि प्रेशर बढ़ने से फिर लेफ्ट एट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल में गया, और वहाँ से फिर चला जाएगा आपका एरोटा में ब्लड। ठीक है, तो यदि हम इसका बात करें, समरी पे बात करें कि जो एट्रियल सिस्टोल होता है वो 0.1 सेकेंड का होता है, और उसमें एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करता है, वेंट्रिकल रिलैक्स रहता है, एवी वेल्व ओपन होता है और सेमीलुनर वाल्व क्लोज होता है। ब्लड जो है वो वेंट्रिकल में जाता है। वेंट्रिकुलर सिस्टोल में 0.3 सेकेंड का होता है, और उससे एट्रिया जो है रिलैक्स होता है और वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करता है और एवी वेल्व क्लोज हो जाता है। एवी वेल्व क्लोज होने के बाद सेमीलुनर वाल्व खुलता है, वो पल्मोनरी आर्टरी में ब्लड को भेजता है, जिससे S1 साउंड आता है। जो S1 साउंड है वो लब साउंड कहलाता है। देखिए, S1 साउंड को लब साउंड बोलते हैं, S2 साउंड को डब साउंड बोलते हैं, और S1 जो है वो क्लोजर ऑफ एवी वेल्व से होता है, जबकि S2 जो है वो क्लोजर ऑफ सेमीलुनार वाल्व से होता है। ये चीज़ आपको ध्यान रखना पड़ेगा। बाकी सब तो ठीक ही है कि कार्डियक साइकिल जो वेल्व होते हैं वो यूनिडायरेक्शनल फ्लो के लिए, ब्लड फ्लो के लिए हार्ट में क्या होते हैं, वेल्व दिए जाते हैं। और जो हार्ट साउंड होते हैं वो वेल्व क्लोजर जब भी होता है तो उसके कारण होता है। थैंक यू।